हेलो दोस्तों, कैसे फ्लोग गैस आशा करता हूँ फ्लोग बढ़िया होंगे। तो गैस यहाँ पर तमिल देख के समझता हूँ कि इस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो गैस क्या आपके पास रियलमी का P1 प्रो डिवाइस है? जी गैस, अगर आपके पास भी रियलमी का P1 प्रो डिवाइस, लोग कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आता है या आ रहा नहीं है, कैसे ठीक करें। तो गैस यहाँ पर मैं इस को 100% फिक्स करूँगा। उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन लेके आते रहते हैं। कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गैस आपका सवाल, आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है, स्पीकर में साउंड है कम आ रहा है या आ नहीं रहा है। किसी भाई का सवाल है हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड है कम आता है या आ नहीं रहा है। किसी भाई का सवाल हो सकता है भाई हमारा मोबाइल पानी में घुस चुका है, स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। कोई भी सवाल हो जिससे आपको लगता है स्पीकर में साउंड है कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, तो आपको लेके चलता हूँ मैं मोबाइल की स्क्रीन पर। वहाँ पर आपको टिप्स एंड सेटिंग बताऊंगा, सेम सेटिंग आपको फॉलो करनी है, आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। तो चलिए गाइस यहाँ पर मोबाइल की स्क्रीन पर सबसे पहली बात आपको जाना सेटिंग के अंदर। जैसे कि यहाँ पर सेटिंग के अंदर आओगे, आपको सबसे नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एवर्ट फोन का। जैसे किसी भाई का सवाल था कि भाई हमने मोबाइल को जब से अपडेट किया है, स्पीकर में साउंड है कम हो चुका है या नहीं, क्या करें। गाइस यहाँ पर एक चीज़ बोलना चाहूँगा, रियलमी के डिवाइस में जनरली होता है कि अपडेट के साथ ना कभी कभी बग आए थे, जिसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। अगर आप लोग अपडेट करने के बाद आपके स्पीकर में साउंड कम आ रहा है या आ नहीं रहा है, तो आपको करना है नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है, जो कि वो एक बग फिक्स अपडेट को री करेंगे, उसमें आपके बग प्रॉपर तरीके से फिक्स हो जाएंगे। ये एक सॉफ्टवेयर इशू होता है, सॉफ्टवेयर में ही वो फिक्स कर देंगे। देन आपको ऊपर की साइड एक ऑप्शन दिखाई देगा एसबीडी का, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप एसबीडी पर क्लिक करोगे, आपको नीचे आना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा ऑडियो एडजस्टमेंट, इस पर आपको क्लिक करना है। ऑडियो एडजस्टमेंट पर आने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा नीचे की साइड ऑडियो बैलेंस। आपको चेक करना है लेफ्ट की साइड दिखा रहा है कि राइट की साइड दिखा रहा है या बीचों बीच में। अगर ये लेफ्ट या राइट है तो आपको इसे बीचों बीच में लगा देना है। प्रॉपर तरीके से आपका स्पीकर में साउंड आने लगेगा। बट यहाँ से आप स्पीकर को बंद भी कर सकते हो, लेफ्ट या राइट करके देख लेना, यहाँ से स्पीकर बंद भी हो जाता है। तो आपको जैसे बीचों बीच में लगाओ प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। किसी भाई का सवाल हो सकता है कि भाई हमारा तो ऑलरेडी डिफॉल्ट में लगा हुआ है, बीचों बीच में फिर भी साउंड कम आ रहा है या नहीं रहा है, तो आपको करना क्या, एक बार लेफ्ट या राइट कर देना और दोबारा से इसे बीचों बीच में लगा देना। कभी कभी साउंड ऑटोमेटिक रुक जाता है, एक बार आपको इसे हिलाकर दोबारा से वहीं लगा देना है, अपडेट हो जाएगा, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। देन आपको आना सिंपली बैक। जैसे कि यहाँ पर बैक आओगे, अब किसी भाई का सवाल था स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसमें साउंड कम आ रहा है, हमारा मोबाइल पानी में चुका है, स्पीकर में पानी बच चुका है, कैसे निकालें। इसके लिए आपको एक ब्राउजर पे जाना है, किसी भी ब्राउजर पे चले जाना, ठीक है। और यहाँ पर आपको सर्च करना है क्लियर स्पीकर। जैसे कि यहाँ पर क्लियर स्पीकर सर्च करोगे, आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, फर्स्ट नंबर पर, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे, आपके सामने इंटरफेस ऐसा आएगा। आपको ऊपर करना है, आपको ये बटन सा दिखाई दे रहा है बॉक्स सा पानी से निकलता हुआ, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा। यहाँ पर देख सकते हो ऐड वगैरह आ सकते हैं, क्योंकि वेबसाइट बिल्कुल फ्री है, तो आपको ऐड को हटा देना है। चलिए हम इस पर क्लिक करते हैं बॉक्स पर। तो गाइस यहाँ पर जैसे आप क्लिक करोगे, काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट वगैरह सब कुछ निकाल कर फेंक देगा, पानी वगैरह भी भर चुका होगा निकाल कर फेंक देगा स्पीकर में से, क्लीन हो जाएगा, बिल्कुल साफ हो जाएगा, प्रॉपर तरीके से साउंड आने लगेगा। पता नहीं मैंने जैसे इस पर क्लिक किया आपको साउंड आया होगा कि नहीं आया होगा, क्योंकि मुझे नहीं आया। अब मैं एडिटिंग करूँगा तभी मुझे मालूम पड़ेगा। बाई चांस अगर आपको नहीं आया हो तो आप ऐसे ट्रिक को फॉलो करना, काफ़ी लाउड साउंड होगा, इस पर क्लिक करने से ये ऑन होता है, इसी पर क्लिक करने से ऑफ होता है। मेरे डिवाइस में आप देख सकते हो माइक लगा हुआ, इसकी वजह से साउंड नहीं आया है, ठीक है। देन आपको सिंपली जाना है बैक। अब आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% फिक्स हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करना चाहिए, यहाँ पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना। थैंक यू सो मच। की वीडियो में बस इतना ही।